शहर की गुंजान आबादियों में खांसी और नज़ला, सर्दी, बुखार के मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा। दोनों शहरों में कोरोना मरीजों की तादाद में इजाफे को देखते हुए जायजा लेने पर यह बात सामने आई है कि गुंजान आबादियों में वबा तेजी से फैल रही है और ये लोग सरकारी के बजाय खानगी क्लिनिक्स का रुख कर रहे हैं। इजलास से ज्यादा शहर के गुंजान आबादी वाले इलाकों में कोरोना की अलामतों की साथ मरीजों की तादाद काफी ज्यादा होने लगी है। जेएचएमसी हुदूद में वेस्ट जोन के अलावा सेंट्रल जोन, साउथ जोन की गुंजान आबादियों में फौरी मुआयनों की जरूरत है ताकि कोरोना को रोका जा सके। चंद्रायन गुट्टा, चादरघाट और चारमीनार, नामपल्ली, कारवान, मलकपेट और दीगर इलाकों में अलामात के साथ मरीजों की तादाद में इजाफा होने लगा।